न्यूज करा बेल आईकोन वर क्लिक करा एस एस न्यूजच्या नमस्कार मी शिल्पा बावीसकर एस एस न्यूज मध्ये आपलं स्वागत आहे चला तर मग जाणून घेऊयात आजच्या महत्वाच्या बातम्या उल्हासनगर कॅम्प चार सेक्शन सव्वीस से येथील आशिष अपार्टमेंट मध्ये काल रात्री घडलेल्या घटनेत वादाचे रूपांतर हानामारीत झाले यामध्ये निखिल राजपाल यांना गंभीर दुखापत झाली असून त्यांना तातडीने मध्यवर्ती रुग्णालयात दाखल करण्यात आले आहे घटनेचा तपशील असा की निखिल राजपाल यांच्या वडिलांना बिल्डिंगमध्ये येण्यासाठी अडथळा झाल्याने वादाला तोंड फुटले मंगळवारी रात्री साडेनऊच्या सुमारास निखिल राजपाल यांचे वडील घरी येत असताना महेंद्र यांनी आपली गाडी इमारतीच्या गेटसमोर लावली होती यामुळे गेटमधून जाण्यासाठी अडचण आल्याने निखिल राजपाल यांच्या वडिलांनी महेंद्र यांना गाडी बाजूला करण्यास सांगितले मात्र महेंद्र यांनी गाडी काढण्यास नकार दिल्याने दोघांमध्ये वाद झाला हा वाद विकोपाला गेला आणि महेंद्र आणि निखिल राजपाल यांच्या वडिलांवर शिवीगाळ केली निखिल राजपाल यांना माहिती मिळताच ते गेट जवळ आले आणि वाद मिटवण्याचा प्रयत्न केला परंतु महेंद्र यांनी निखिल राजपाललाही शिवीगाळ करण्यास सुरुवात केली या दरम्यान महेंद्र यांच्या सोबत गुलशन सिंग गुरदीप सिंग आणि काका अवतार सिंग यांनी मिळून निखिल राजपाल यांच्यावर हल्ला केला त्यांनी दगड विट आणि महेंद्र यांच्या हातातील कड्याने निखिल राजपाल यांना मारहाण केली या घटनेनंतर आरोपी घटनास्थळावरून झाले निखिल राजपाल जखमी झाल्यानंतर त्यांना तातडीने उल्हासनगरच्या मध्यवर्ती रुग्णालयात उपचारासाठी नेण्यात आले दरम्यान विठ्ठलवाडी पोलीस ठाण्यात महेंद्र सिंग गुलशन सिंग गुरदीप सिंग आणि अवतार सिंग यांच्या विरोधात गुन्हा दाखल करण्यात आला असून पुढील तपास पोलीस करत आहे निखिल राजपाल छब्बीस सेक्शन में रहता हूँ प्रभु आशीष अपार्टमेंट में गुरु संगत दरबार के बाजू में और तो जिनके साथ झगड़ा हुआ वो फर्स्ट फ्लोर पे रहते हैं हम लोग सेकंड फ्लोर पे रहते हैं और झगड़ा इस बात पे हुआ कि मम्मी मम्मी और पापा आ रहे थे और इसके बेटे बिल्डिंग के एकदम सामने ही खड़े थे तो पापा ने बोला गाड़ी हटाने के लिए तो वो गाड़ी हटा नहीं देते मैं ऊपर बैठ के काम कर रहा था अपना तो उस बात पे मच मच हो गया तो मेरे को आवाज आया तो मैं जैसे ही तुरंत नीचे गया तो उसके चाचा के लड़के ये वो दो तीन लड़के और भी खड़े थे तो उनको बोला कि तुम्हारा क्या काम जाए इसमें बीच में तो बोलता है मेरा चाचा का बेटा है ऐसा वैसा ये तो वो बात पे फिर और दो तीन लोग आ गए मतलब तो टोटल तो पांच से छह लोग थे तो जैसे ही उनको मगज मारी हुआ उनको बस छुड़ा रहे थे बोल रहे थे मत करो ये वो तो सीधा आके पांच छह लोग मिलके सीधा एक साथ बोला मारो मारो तो एक साथ सीधा आके मारने लग गए और फिर इधर पत्थर वत्थर से हाथ हाथ से हाथ में कंगन वंगन पहना था वो सरदार है तो यहाँ पे मारा है यहाँ पे चार पांच टाके आए और ये हाथ पे मारा इधर और ये पैर वैर पे लगा हुआ है पूरा तो गिरा गिरा के फिर मारने लग गए तो जैसे उन्होंने देखा कौन -उन बह रहा है तो फिर इधर उधर भागने स्टेशन तो में है नीचे सरदार का नाम है महेंद्र और उसके एक बड़े बेटे का नाम है गुलशन और छोटे बेटे का नाम है गुरमीत और वो जो उसका चाचा का बेटा है एक वो है भोगी नाम है ना उसका और उसका दूसरा एक चाचा है वो अवतार ये पांच लोग तो थे और भीड़ में एक दो लोग और इनके वो सरदारों का है तो वो भी आके मारने लगे मतलब हम पांच लोग तो कन्फर्म पाँच पांच से सात लोग थे उन्होंने फिर कंगन से और फाइट वाइट पत्थर पत्थर के उठाया एक ने और यहाँ पे मारा है यहाँ पे ये सर पे लगा हुआ है यहाँ पे फट गया है पूरा हाँ इससे पहले उनके साथ पानी वानी के बाद पे झगड़ा हुआ है एनसी भी किया हुआ है दो तीन बार एनसी और एनसी तो छोड़ो और मैं अर्जी भी देखा वाड़ी पुलिस स्टेशन में लेकिन कुछ एक्शन नहीं हुआ है अभी पुलिस कंप्लेन के लिए वही खड़े थे तो पुलिस स्टेशन में गए तो पहले बोला मेडिकल के लिए सेंट्रल में जाओ ये जो इंजरी विंजरी हुआ है उसका पहले इलाज करो कोई कड़ी, कड़ी से कड़ी कार्रवाई हुई पांच छह लोग मिलके एक छोटे से बच्चे को मेरी चौबीस साल उम्र है पांच छह लोग मिलके मारेंगे कभी कुछ हो, हो जाए और मेरी बहन जाती है मेरी मम्मी जाती है घर पे अकेले बैठे रहते जब भी ऊपर नीचे जाते रहते थे, तीनों लड़के इसका बाप दो, दोनों लड़के और इसका बाप घूर घूर के देखते रहते वो उस, उसकी भी अर्जी दी हुई है पुलिस स्टेशन में कि ये लोग घूर घूर के देख रहे हैं हमारी माँ बहन को घर पे अकेले लेकिन पुलिस से कुछ एक्शन नहीं है अभी तक एस न्यूज चैनल सब्सक्राइब करा बेल आइकॉन आईकोन क्लिक करा एस एस न्यूजच्या बातम्या पहा आपल्या मोबाईलवर